तो हेलो गाइस, क्या हाल चाल आप लोगों। तो गाइस गाड़ी के लिए आ चुके हैं एग्जॉस्ट। इसमें लगवाएंगे अपने एग्जॉस्ट। ये अपनी एक्सट्रीम 160 आर है जिसमें अपन लगवाएंगे एग्जॉस्ट। ये अपना एग्जॉस्ट रखा देखो इधर। ये गाइस अपना एग्जॉस्ट रखा है गाइस। इसमें है बैंड पाइप एग्जॉस्ट है मिस्त्री की दुकान पे, वो लगवाएंगे। फिलहाल यही वाला है। ये अपनी बाइक है और ये अपना दोस्त जा रहा है। में लगवाएंगे एग्जॉस्ट। आज शाम को इसकी सुनाएंगे आवाज आपको। ये भाई सुबह कल तो गाइस हम आपको सुनाएंगे इसकी साउंड लगने के बाद, वो भी अगले पार्ट में। कल सुबह 8 बजे वीडियो आएगी, उसमें आपको एक दो साउंड सुनाई देगा।